ਆਸਾ ਮਹੱਲਾ ਤੀਜਾ ਆਪੇ ਆਪ ਪਛਾਣਿਆ ਸਾਧ ਮਿੱਠਾ ਭਾਈ 426 ਅੰਗ ਤੇ ਮਹਾਰਾਜ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਭਾਈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਸਰੂਪ ਨੂੰ ਆਪ ਪਛਾਣਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿੱਠਾ ਸਵਾਦ ਆਇਆ ਸਰੂਪ ਚੋਂ ਹੀ ਆਨੰਦ ਆਉਂਦਾ ਜਦੋਂ ਅੰਦਰ ਸਰੂਪ ਚ ਮਨ ਟਿਕਦਾ ਤਾਂ ਉੱਥੋਂ ਫਿਰ ਜ਼ਬਾਨ ਚ ਰਸ ਆਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦਾ ਸਰੂਪ ਵਿੱਚ ਹੀ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਹੈ ਖੁਸ਼ਬੂਆਂ ਚਾਨਣ ਸ਼ੁਭ ਗੁਣ ਰਸ ਇਕਾਗਰਤਾ ਬ੍ਰਹਮ ਗਿਆਨ ਸੋ ਬ੍ਰਹਮ ਗਿਆਨ ਦੀ 7ਵੀਂ ਭੂਮਿਕਾ ਤੱਕ ਉਹ ਸਰੂਪ ਨੂੰ ਪਹਿਚਾਣ ਕੇ ਉੱਥੇ ਤੱਕ ਜਾਇਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰਨੀ ਹੈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਵਾਰ ਵਾਰ ਨਹੀਂ ਲੋੜ ਪੈਂਦੀ ਇੱਕ ਵਾਰ ਤਕੜੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਬੰਦਾ ਉਸ ਥਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਹਰ ਰਸ ਚਾਖਿਆ ਮੁਕਤ ਭਏ ਜਿੰਨਾ ਸੱਚ ਉਪਾਈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਸੱਚਾ ਨਾਮ ਭਾਇਆ ਚੰਗਾ ਲੱਗਿਆ ਉਹ ਹਰੀ ਨਾਮ ਰਸ ਨੂੰ ਚੱਖ ਕੇ ਧਾਰਨ ਕਰਕੇ ਮੁਕਤ ਹੋਏ ਨੇ ਹਰ ਜੀ ਉਹ ਨਿਰਮਲ ਨਿਰਮਲਾ ਨਿਰਮਲ ਮਨ ਵਾਸਾ ਹਰ ਜੀ ਸ਼ੁੱਧ ਤੋਂ ਸ਼ੁੱਧ ਹੈ ਨਿਰਮਲ ਮਨ ਵਿੱਚ ਹੀ ਵੱਸਦਾ ਹੈ ਮਹਾਰਾਜ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਗੁਰਮਤੀ ਸਾਲਾਹੀ ਹੈ ਵਿਖਿਆ ਮਾਹੇ ਉਦਾਸਾ ਰਹਾਓ ਵਿਸ਼ਿਆਂ ਤੋਂ ਉਦਾਸ ਹੋ ਕੇ ਗੁਰਸਿੱਖਿਆ ਦੁਆਰੇ ਉਹਨੂੰ ਸਲਾਹੁਣਾ ਕਰੀਏ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਸੋ ਜੇ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਸ਼ਬਦ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਆਏ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਮੁਕਤ ਮਾਰਗ ਗ੍ਰੰਥ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਲੈਣਾ ਦਿਵ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਖੋਲ੍ਹਣੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਉਹ ਫਿਰ ਇਹ ਆਸਾ ਰਾਗ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਬਦ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤਾ 28 ਮਾਨ 425 ਅੰਗ ਦੇ ਅਖੀਰ 'ਤੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਇਹਦਾ ਅਭਿਆਸ ਕਰੇ ਮੁਕਤ ਮਾਰਗ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਗ੍ਰੰਥ ਹਜ਼ੂਰ ਸਾਹਿਬ ਲਿਖਵਾਇਆ ਸੀ ਜਦੋਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸੱਚਖੰਡ ਜਾਣ ਤੋਂ 5 ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਦੋਂ ਕਈ ਮਰਿਆਦਾਵਾਂ ਉਹਦੇ 'ਚ ਲਿਖਾਈਆਂ ਸੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਤੋ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਹਨ ਗੁਰਮਤੀ ਸਾਲਾਹੀ ਹੈ ਵਿਖਿਆ ਮਾਹੇ ਉਦਾਸਾ ਰਹਾ ਵਿਸ਼ਿਆਂ ਤੋਂ ਉਦਾਸ ਹੋ ਕੇ ਗੁਰਸਿੱਖਿਆ ਦੁਆਰੇ ਉਹਨੂੰ ਸਲਾਹੁਣਾ ਕਰੀਏ ਵਿਸ਼ਰਾਮ ਦੇ ਕੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਬਿਨ ਸ਼ਬਦ ਆਪ ਨਾ ਜਾਪਈ ਸਭ ਅੰਧੀ ਪਾਈ ਗੁਰਮਤੀ ਘਟ ਚਾਨਣਾ ਨਾਮ ਅੰਤ ਸਿਖਾਈ ਭਾਈ ਗੁਰੂ ਸ਼ਬਦ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਆਪਣਾ ਸਰੂਪ ਜਾਣਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਅੰਨੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਗੁਰਮਤੀਆਂ ਦੇ ਘਟ ਹੁੰਦਾ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਚਾਨਣਾ ਹੁੰਦਾ ਗਿਆਨ ਦਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਹੁੰਦਾ ਅੰਤ ਸਮੇਂ ਨਾਮ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਹਾਇਤਾ ਕਰਦਾ ਦੱਸਣ ਨੂੰ ਤਾਂ ਵਿਦਾਂਤ ਵਾਲੇ ਵੀ ਦੱਸੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਸੋ ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ ਕਥਾ ਭਰੀ ਹੋਈ ਹੈ ਵਿਦਾਂਤ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਆਤਮ ਗਿਆਨ ਕਥਾ ਆਤਮ ਗਿਆਨ ਦੀ ਕਥਾ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਆਪਾਂ ਜੀਵ ਨੂੰ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਤੱਕ ਗੱਲੀ ਬਾਤੀ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਗੱਲੀ ਬਾਤੀ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਨਕਸ਼ਾ ਬਣਾ ਲਿਆ ਅਤੇ ਘਰ ਬਣ ਗਿਆ ਨਕਸ਼ਾ ਆਪਣੀ ਥਾਂ ਹੁੰਦਾ ਘਰ ਆਪਣੀ ਥਾਂ ਹੁੰਦਾ ਨਕਸ਼ੇ ਉੱਤੇ ਤਾਂ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਪੈਸੇ ਲੱਗਦੇ ਘਰ ਬਣਾਉਣ 'ਤੇ ਬਹੁਤ ਪੈਸੇ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਮਹਾਰਾਜ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਨਾਮੇ ਹੀ ਨਾਮ ਵਰਤਦੇ ਨਾਮੇ ਵਰਤਾਰਾ ਅੰਤਰ ਨਾਮ ਮੁੱਖ ਨਾਮ ਹੈ ਨਾਮੇ ਸ਼ਬਦ ਵਿਚਾਰਾ ਗੁਰਮੁਖ ਜਨ ਨਾਮ ਹੀ ਨਾਮ ਵਿੱਚ ਆਪ ਵਰਤਦੇ ਹੋਰਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਨਾਮ ਦਾ ਵਰਤਾਰਾ ਹੀ ਸ਼ਾਂਦਾ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਨਾਮ ਅਤੇ ਮੂੰਹ ਵਿੱਚ ਵੀ ਨਾਮ ਅਤੇ ਗੁਰ ਸ਼ਬਦ ਦੁਆਰਾ ਨਾਮ ਹੀ ਵਿਚਾਰ ਕਰਦੇ ਨੇ ਨਾਮ ਕਰਕੇ ਬ੍ਰਹਮ ਦਾ ਵਿਚਾਰ ਕਰਦੇ ਨੇ ਨਾਮ ਸੁਣੀਐ ਨਾਮ ਮੰਨੀਐ ਨਾਮੇ ਵਡਿਆਈ ਨਾਮ ਸਲਾਹੇ ਸਦਾ ਸਦਾ ਨਾਮੇ ਮਹਿਲ ਪਾਈ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਨਾਮ ਸੁਣਨਾ ਕਰੋ ਨਾਮ ਕਰਕੇ ਹੀ ਵਡਿਆਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਰੋਜ਼ ਨਾਮ ਨੂੰ ਸਲਾਹੁਣਾ ਕਰੋ ਨਾਮ ਕਰਕੇ ਹੀ ਸਰੂਪ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇਹ ਸਾਰਾ ਸ਼ਬਦ ਨਾਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਚਾਰਨ ਕੀਤਾ ਨਾਮ ਹੀ ਨਾਮ ਨਾਮ ਹੀ ਨਾਮ ਉਚਾਰਿਆ ਸੋ ਜਦੋਂ ਐਸੇ ਸ਼ਬਦ ਆ ਜਾਣ ਇਹ ਵੀ ਲਿਖ ਕੇ ਰੋਜ਼ ਪੜ੍ਹਨੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨਾਮੇ ਹੀ ਘਟ ਚਾਨਣਾ ਨਾਮੇ ਸੋਭਾ ਪਾਈ ਨਾਮ ਕਰਕੇ ਦਿਲ 'ਚ ਗਿਆਨ ਹੁੰਦਾ ਅਤੇ ਨਾਮ ਜਪ ਕੇ ਗੁਰਮੁਖਾਂ ਨੇ ਸੋਭਾ ਪਾਈ ਹੈ ਨਾਮੇ ਹੀ ਸੁਖ ਉਪਜੈ ਨਾਮੇ ਸਰਣਾਈ ਨਾਮ ਕਰਕੇ ਗੁਰਮੁਖਾਂ ਨੂੰ ਆਤਮ ਸੁੱਖ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹ ਨਾਮ ਦੀ ਸ਼ਰਨ 'ਚ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਬਿਨ ਨਾਵੈ ਕੋਈ ਨਾ ਮੰਨੀ ਹੈ ਮਨਮੁਖ ਪਤ ਗਵਾਈ ਨਾਮ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਜੋ ਮਨਮੁਖ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਮੰਨਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਰ ਲੋਕ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਪੁੱਛਦਾ ਮੁੜ ਕੇ ਮਨਮੁਖਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਇੱਜ਼ਤ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਐਵੇਂ ਖਰਾਬ ਕਰ ਲਈ ਜਮਪੁਰ ਵਾਧੇ ਮਾਰੀ ਹੈ ਬਿਰਥਾ ਜਨਮ ਗਵਾਈ ਮਨਮੁਖ ਆਪਣੇ ਅਮੋਲਕ ਮਨੁੱਖਾ ਜਨਮ ਨੂੰ ਐਵੇਂ ਵਿਅਰਥੀ ਗਵਾਈ ਜਾਂਦੀ ਇਸ ਕਰਕੇ ਅੰਤ ਨੂੰ ਜਮਪੁਰੀ 'ਚ ਬੱਝੇ ਹੋਏ ਮਾਰ ਖਾਂਦੇ ਨੇ ਨਾਮੈ ਕੀ ਸਭ ਸੇਵਾ ਕਰੈ ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਮ ਬੁਝਾਈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਗੁਰਮੁਖਾਂ ਨੂੰ ਨਾਮ ਦੀ ਬੁਝਾਈ ਤੋਂ ਭਾਵ ਬੂਝ ਆ ਗਈ ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਉਹਨਾਂ ਗੁਰਮੁਖਾਂ ਦੀ ਨਾਮ ਕਰਕੇ ਹੀ ਸਭ ਕੋਈ ਸੇਵਾ ਕਰਦਾ ਨਾਮ ਹੋ ਹੀ ਨਾਮ ਮੰਨੀਐ ਨਾਮੇ ਵਡਿਆਈ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੇ ਨਾਮ ਕਰਕੇ ਹੀ ਗੁਰਮੁਖਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਮੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ ਕਬੀਰ ਦਾ ਨਾਮ ਫਰੀਦ ਦਾ ਜੈਵੇਂ ਨਹੀਂ ਲਿਆ ਜਾਂਦਾ ਸਭ ਵਡਿਆਈਆਂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੇ ਨਾਮ ਵਿੱਚ ਹੀ ਨੇ ਪਰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾਮ ਵੀ ਜਣੇ ਖਣੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ
जिस नौ देवै तिस मिलै गुरमत्ती नाम बुझाई। जिस गुरमत्ती नूं नाम दी समझ आई है वह गुरमत्ती आ कृपा करके जिसनूं नाम दान दिंदा है उसे नूं नाम मिलदा। महाराज सच्चे पातशाह आप कृपा करते हैं जिन्हों योग जान लैन उन्होंने नाम की दात बख्शिश करते हैं। नानक सब किश नावै कै बस है पूरे भाग को पाई। महाराज कथन करते सब कोई नाम के अधीन है, कोई पूरिया भागों वाला पुरश ही नाम नूं प्राप्त कर सकता है। आसा महला तीजा, तीसरे पातशाह फरमाते तीवा शब्द अगे, दुहागनी महल न पाएनी ना जान पिर का सुआओ। जिहड़ी छुट्टड़ी स्त्री है कहिंदे उह महल हुंदा सरूप नूं नहीं प्राप्त कर सकदी, ना ही उह पिरपति दा सुआओ आनंद माण सकदी है। छुट्टड़ तों भाव जिहड़ी गुरु तों बेमुख हो गई जीव रूप स्त्री। फिक्का बोलै ना निवहै दूजा भाओ सुआओ, क्यों कोई फिक्का ही बचन बोलदी है, मनमुख नूं की पता मिठा बोल की हुंदा है। प्यारे वाहिगुरु अगे न्यौंदी नहीं, आकड़े ही रहिंदा हमेशा, महाराज दे सरूप देख के कदे झुकदा ही नहीं। तो उन्होंने जिहड़ी हुंदी है द्वैष भावना दा सुआओ स्वाद आनंद आ रहा है। ईरखा दीआं गल्लां, निंदिया दीआं गल्लां, माड़ियां गल्लां, वो कदे अपने आप हेंकड़ छड़दा ही नहीं मन दे अंदरों। इहो मनुआ क्यों कर बस आवै, फिर महाराज तुसीं दसो ये मन साडे बस च नहीं आउंदा, आप ही कृपा करके तरीका दसो कोई। गुरप्रसादी ठाकी है ज्ञान मत्ती कर आवै रहाओ। महाराज कहिंदे गुरां दी कृपा होवे तां इह मन ठाकी दा अर्थ हुंदा रुकदा है, मन्नै मार्ग ठाक ना पाए, इस करके रुकावट नहीं पैंदी कोई, अते बुद्धि विच ज्ञान होण करके सरूप घर विच आ जांदा है। विश्राम दे के फरमाउंदे ने, सुहागणी आप सवारियों लाए प्रेम प्यार। दुहागणी तो प्रारंभ किया सी प्रसंग, हुण सुहागणा औरतां ने प्यारे वाहिगुरु च प्रेम लगा के अपने आप नूं सवारना किया। हुण सुहागणा दा ब्रह्म ज्ञानियां दा कथन करदे ने, सतगुर कै भाणे चलदियां नामे सहज सिंगार। सतगुरां ने भाणे में चलदियां ते सहज सुभाव की नाम रूपी शिंगार कर दिया ने। सदा राव है फिर अपना सच्ची सेज सुभाए, वह सुभाव की श्रेष्ठ प्रेम करके शरदा विशिष्ट अंतकरण रूपी सच्ची सेजा उत्ते अपने पति का जो आनंद सदा ही राव है तो पाप भोग दियां परमात्मा का। फिर कै प्रेम मोहिया मिल प्रीतम सुख पाए, प्रेम करके प्री दे ताई मोहया उन्होंने, प्रेम ही इन्ना किया रब न कि रब उन्हों के वसीकार हो गया। प्रीतम नाल मिलकर सुख पाउंदियां ने, प्यारे दे प्रेम विच मोहत होईयां रहिंदियां हमेशा ही, प्यारा उन्हां विच ओ प्यारे विच। ज्ञान अपार सिंगार है शोभावंती नार। अपार परमेश्वर की प्राप्ति करने वाले ज्ञान रूप शिंगार नूं जो जीव रूप स्त्री करती है कहिंदे महाराज कहिंदे ओ शोभा वाली हो जाती है। सा सबर आए सुंदरी फिर कै हेत प्यार, सा उही स्त्री शुभ गुणा रूपी भरावां दे सहत है। सारिआं विच राई हुंदा प्रकाश कै, सो सबराई हुंदा सब दी राणी ते सुंदर है जो प्यारे पति विच हेत करदी प्रेम करदी। दो प्राप ए दो पाठ आउंदे ने, एक सबराई इकट्ठा ही है, एक सबराई, दोनों दे अर्थ अलग अलग आपां कीते आ। सुहागणी विच रंग रखियोन सच्चा लख अपार। सच्चे लख अपार वाहिगुरु ने उन्हां सुहागणा औरतां विच आनंद जां प्रेम रखिया, उन्हां दे हिरदे विच प्रेम ही प्रेम भरिया, हरेक नूं प्रेम ही करदे ने। सारी दुनिया विच ना को बैरी ना ही बेगाना, सगल संग हमको बने आई। सतगुर सेवन अपना सच्चा पाए प्यार, जो अपने सतगुरु की सेवा करदियां ते सच्चे प्यारे विच पाए हुंदा प्रेम करदियां, उन्हां दा प्रेम सच्चे नूं भा गया क्योंकि सचमुच ही प्रेम करदे ने। सुहागणी सिंगार बनाया गुण का गलहार, प्रेम परमल तन लावना अंतर रतन विचार। सुहागणा ने जप तप रूपी सिंगार बनाया अते शुभ गुणा दा हार गल विच पहरिया। सुहागणा ने जो शुभ गुणा दा हार गल विच पहरिया यही सोहना सिंगार बनाया। परमेश्वर दे प्रेम रूप परमल हुंदा चंदन नूं शरीर दे उत्ते लगाउणा कीता, अते अंतःकरण अंदर रतन रूप परमेश्वर का विचार किया। यह पाठ कट्ठा ही परमल, परमल जां परमल दो पाठ कट्ठे होने, परमल ते परमल का अर्थ चंदन ही है। तो जदों आपां अलग अलग कर दिए इन्हां नूं पार मल फिर पराई मैल बन जाता है, कितने पार मल भी आता कितने परमल कट्ठा भी आता, इत्थे परमल पाठ आया।
भगत रत्ते से उत्तमा जत पत शब्दे होए। जो भगती विच रत्ते ने वो उत्तम ने सारयां नालों, जाति अते पंगति पात इज्जत गुरां दे उपदेश करके सफल हुंदी उन्हां दी। सो भगत भगत जग वज्जिया चौं चक्कां दे विच चमरेटा, बिन नावै सब नीच जात है बिष्टा का कीड़ा होए। नाम तो बिना सब जीव नीच जाति वाले आ, मर के गंदगी का ही कीड़ा बनाउणा उहनूं बाद दे विच, क्योंकि नाम नहीं जपिया उहदे विचों तां कोई खुशबू ही नहीं आ रही। सारी जिंदगी जिन्हें बदबू वाली चीजा खाधिया हूं उन्होंने मुड़ के फिर कीड़ा बना दे गंदगी का। हाँ हो कर दी सब फिर है बिन शब्द है हाँ ना जाए। सारी दुनिया मैं कर दी फिर दी है, पर गुर शब्द तो बिना किसी की होमे नहीं जाती, गली बाती नहीं होमे जाती होंगी। महाराज कहते कई लोग कहे असं तो देखो जी बिल्कुल होमे नहीं करते, यही होमे आ जे कहने मैं होमे ही नहीं करता। नानक नाम रत्ते तिन होमे गई सच्चा रहे समाए। हुण महाराज कथन करदे जो नाम विच तदाकार होके सच्चे परमेश्वर समा रहे ना, उन्हां दी होमे चली गई है। आसा महला तीजा, सच्चे रत्ते से निर्मले सदा सच्ची सोए। आसा राज तीसरे पातशाह महाराज फरमाउंदे ने जिहड़े इंसान सच्चे जाप विच जुड़े ने, रत्ते होए ने, वह शुद्ध ने, अरे उन्हां दी सदा ही सच्ची सोए हुंदी शोभा हो जाती है। इत्थे कर कर जाप दे आगै जुग जुग प्रगट होए। ओ पुरश इत्थे इस लोक विच कर कर जाने जांदे ने, भगत कबीर फरीद नामदेव जी सब, अते आगै परलोक जुगां जुगां च प्रगट हुंदे ने रब दे प्यारे, जिन्हां ने नाम जपिया बाणी पढ़ी है। 427 अंक ते फरमाउंदे ने, ए मन रूड़े रंगुले तू सच्चा रंग चढ़ाए। ए रूड़े आ पावन संसार विच रंग विच रंगे होए, तू सच्चा नाम जिहड़ा ना नाम रूपी गूढ़ा रंग मेरे मना चढ़ा अपने आप नू। रूड़ी बाणी जे रपै ना इहो रंग लहै ना जाए रहाओ। सो एक पाठ हुंदा रपै, रपै पाठ करना है। कहने हे मन जे तू रूड़ी हुंदी सुंदर नाम बाणी विच रंगिया जावे तां इह रंग लहेगा नहीं, फिर इस नाम रंग दे विच सदा लई तू रंगिया जाएगा, इह कदे निवृत्त नहीं हुंदा, खत्म नहीं हुंदा। सो महाराज सच्चे पातशाह फरमाउंदे ने ना तो पाप पुरश का यह रंग लह नहीं जाएगा, यह रंग लहेगा नहीं, अते ना ही तू जाए तो पाप जन्मेगा फिर दोबारा। विश्राम दे के फरमाते ने, हम नीच मैले अति अभिमानी दूजै पाए विकार। असी बड़े नीच सी, साडे अंतकरण मैले सी, बड़े अत्यंत हंकार नाल भरे हुए सी, द्वैष पा करके विकारा च लगे हुए सी, इन्ने गंदे सी असी, पर गुरु साहब ने कृपा की है। गुर पारस मिलिया कंचन होए निर्मल जोत अपार। शुद्ध अपार दी जोत वाले जो गुरु ने ना, उन्हां गुरु सच्चे पातशाह की कृपा नाल, उन्हां गुरां रूप पारस नाल मिलके असी सोने की तरह शुद्ध हो गए हैं। बिन गुर कोय ना रंगी है, गुर मिलिया रंग चढ़ाओ। गुरां तो बगैर प्रेम रंग विच कोई नहीं रंग सकता होर, जद गुरां नाल मिलिए उदों ही रंग चाढ़ दिंदे ने। गुर कै भय पाए जो रत्ते सिफती सच समाओ। गुरां दे भय डर अते प्रेम विच जो रंगे ने, वह सच्चे सिफती जो परमात्मा है सिफत करन दे योग, उहदे विच समा गए ने। भय बिन लाग न लग गई ना मन निर्मल होए। बिन भय कर्म कमावणे झूठे ठाउ न कोए। परमेश्वर दे डर धारे बिना शर्म रूपी लाग नहीं लगती, अते ना ही मन शुद्ध हुंदा। जो भय बिन तो भाव होंगे, लोग भय तो बिना निडर होकर कर्म कमाते ने, माड़े कम करी जाते, डरते ही नहीं किसी तो, उन्हें झूठियां ठहरन की कोई थाम नहीं मिलती बाद। जिसनों आपे रंगे सो रप सी सतसंगत मिलाए। सतसंगत नाल मिला के जिन्हों आप रंगदा उही रंगिया जाता है। पूरे गुरते सतसंगत उपजै सहजे सच सुभाए। पूरियां गुरां दी सतसंद करन नाल ज्ञान दी उत्पत्ति हुंदी साडे अंदर, तदों फिर सुते सिद्ध सच नूं पा के शोभनीक हो जांदा है। पूरे गुरां दी कृपा नाल सत संतोख ज्ञान दया धर्म विचार, इहनां नूं दैवी गुण कहिंदे ने। इह दैवी गुण दी संगत उपजा फिर अंदर हिरदे च पैदा हो जांदी है। पूरे गुरां दी संगत करन नाल सत सरूप परमेश्वर दी साखियातकारी उपजदी, भाव है तां अंदर ही पर प्रकाशमान नहीं अपने अंदर। बिन संगती सब ऐसे रह है जैसे पस ढोर। गुरां दी संगत कीते तो बिना सारे आउणे ने जिवें
पास ढोल हुंदा पशुआं दे घा ढोण वाले नीच पशु खोते आदिक बणदे जिहड़े क्योंकि जिन कीते तिसे ना जाणनी बिन नावै सब चोर। जिस वाहिगुरु ने पैदा किए तां जाणदे नहीं नाम तो बिना होण करके सारे चोरां वांगू ही है। जिवें चोर किसी की चीज़ चोरी करके लिजा के पैसे चोरी कर ले समान कपड़े लीड़े चोरी कर ले होर समान लै गया फिर पर है तो चोर ही है। पर एक ने जिहड़ा परमात्मा का नाम जपिया और उसका धन्नवाद किया महाराज जी थोड़ा दिता खा रहे हैं थोड़ा दिता पहन रहे हैं कहिंदे तू चोर नहीं। एक वो ने जिहड़े खाई पी भी जाते हैं मौजां भी करी जाते शरीर भी लै लिया रब तो पदार्थ भी लै लिया रब तो सब कुछ लै लवा के मुड़ के एक बार भी वाहिगुरु ने कहा फिर वह चोर ही होया चोरी का समान खाता कहिंदे वह। एक गुण विहज है या उगुण विकण है गुर कै सहज सुभाए। एक गुरमुख पुरश गुरां विच सुते प्रेम करके ना श्रेष्ठ प्रेम करके अवगुणा नूं विकणा हुंदा त्याग के शुभ गुणा नूं विहाजा खरीददे ने विकणा हुंदा वेचना त्यागना ते इसे प्रकार खरीदना हुंदा गुण नूं ग्रहण करना। गुर सेवा ते नाउ पाया बुठा अंदर आए। उन्हां गुरमुखां ने गुर सेवा ते ही वाहिगुरु दा नाम प्राप्त कीता गुर सेवा ते नामे लागा तिस मिलिया जिस मस्तक भागा। अते गुर सेवा करके उन्हां दे अंदर वाहिगुरु आप आके वसिया जिन्हें सब कुछ लैना वह गुरु साहब की सेवा करे। सबना का दाता एक है सिर धंदा लाए। सारयां दा दाता एक वाहिगुरु है सिर ब सिर सारयां नूं वखो वखरे धंदयां च लाउंदा है। नानक नामे लाए सवारयां नूं सब दे लए मिलाए। महाराज कथन करदे ने कि नाम नाल लगा के जिहदे अंतकरण नूं सवारिया वाहिगुरु ने उहनूं ब्रह्म ने अपने नाल मिला लिया। आपां नूं मिलाउण नूं देर नहीं लगदी वाहिगुरु नूं मिलाउण तां हुण मिला लैण पैणगे विचाले मैल तां परे कर ला जिहड़ी मैल अंतस्करण लगी है नाम ने साफ करनी है। महाराज भरी है मत पापा कै संग उह धोपै नावै करंग बख्शिश करदे ने। आसा महला तीजा सतगुरु तीजे पातशाह फरमाउंदे ने सब नावै नो लोचदी जिस कृपा करे सो पाए। ऐ तां सारी दुनिया ही कहिंदी नामदान बख्शो जी एक दूजे नूं कहिंदे फिरदे आ महाराज अगे वी खड़ जांदे ने पर सतगुरु कहिंदे इह वी भाई जिस उत्ते कृपा करदा उही पुरश नाम जपना पाउंदा। सतगुरु मस्तक ते लेख लिख देण कि जा नाम जप बिन नावै सब दुख है सुख तिस जिस मन वसाए। नाम सिमरन तो बिना सबनां नूं दुख ही दुख हुंदा सुख उहनूं हुंदा जिहदे मन विच नाम वस जांदा जाके। तू बेअंत दयाल है तेरी सरनाही गुरपूरे ते पाई है नामे वडियाई। हे वाहिगुरु तू बेअंत दयालु है मैं तेरी शरण लई आके शरण ग्रहण कीती है तेरे नाम की वडियाई पूरा पूरियां गुरां नाल पाई दी है मैनू कृपा कर दिओ पूरियां गुरां दे राही नाम की दात बख्शिश कर दिओ। विश्राम दे के फरमाउंदे ने अंतर बाहर एक है बहु विध सृष्ट उपाई। ब्रह्मण दे अंदर बाहर सारे थाई एक तू ही है तू ही करी जाओ तां भी बहुत वड्डी गल है। तू आप ही बहुत तरह सृष्टि जो वाहिगुरु पैदा कीती है हुक्मे कार कराइंदा दूजा किस कही है भाई। अपने हुक्म अंदर सब जीवां तो कम कार तुसी आप ही कराउंदे हो कहीए किनू तेरा कोई दूजा भाई होवे तां उहनूं कहीए हे भगता तू भाउण योग हरी होर दूजा किनू कहीए क्योंकि वह भगतां नूं भाउण योग हरी परमात्मा आप ही है। बुझना अबुझना तुद किया ए तेरी सरकार। ज्ञान अग्ञान नूं तू आप ही कीता ये जो सृष्टि है इहदे सिर उत्ते तेरी हुक्म रूपी कार है तो ये तेरी सरकार कथा पाठ ते आवे रईयत है तेरी परजा है। एक ना बख्श है मेल लै एक दरग है मार कढे कूड़ेयार। एक ना नूं बख्श के तू अपने नाल मेल लैंदा एक जिहड़े कूड़ेयार झूठे बंदे ने उहनां नूं मार के दरगाह विचों बाहर कढ दिंदा है। एक धुर पवित्र पावन है तुद नाम मेल लाए। एक गुरमुख धुर तो ही पवित्र तो पवित्र ने जो तू नाम दे विच जाप विच लगाए हुए ने जिहड़े तू नाम विच लगाए ने हे धुर रूप परमात्मा वह एक तैनू ही पावन हुंदे ने पा के पवित्र हो गए ने। गुरसेवा ते सुख उपजै सच्चा शब्द बुझाए। सच्चे वाहिगुरु ने सानू यह समझाता है कि शब्द का भाव है संसार विच गुरसेवा करन नाल ही सुख पैदा हुंदा। लोग महाराज की सेवा ही नहीं करते नहीं तो सेवा कीतियां सब कुछ प्राप्त हो जाता
माड़ी जी सेवा करके एवं दस भी मिनट की तो वह की। महाराज तीजे पातशाह देखो कहने 12 साल रात दिन 12 दे 24 बना ले, कोई छुट्टी नहीं, कदे जुकाम नहीं, कदे नहीं होया मैं अज सिर दुखद, अज नहीं मैं कम करना, इन्नी सेवा की दूजे पातशाह दी। एक कुचल कुचील विखली पते नावो आप खवाए। एक मनमुख पुरश जे कुचल कुचील पवित्र तो भी अपवित्र ने, दूजिया की गल कुचलन वाले ने, कुचील पवित्र ने, तो विषयों में उन्होंने बुद्धि जी लिपायमान हो रही है। अथवा विखली पते होंगे, विखली पते वेसवा के पति ने, उन्होंने नाम की तरफों अपने परमेश्वर ने खुआए तो पाप भुलाया होया। ना ओन सिद्ध ना बुद्ध है ना संजमी फिर है उत बताए। सो इस प्रकार फरमाते ने उन्होंने पुरशा ना सिद्धि की प्राप्ति है ना श्रेष्ठ बुद्धि की प्राप्ति है ना ही उन्होंने संजमी भाव इंद्रिया का दमन किया। वह उत बताए एवं अवैड ही तुरे फिरते दुनिया च। नदर करे जिस अपनी तिसनो भाव नहीं लाए, सत संतोख हे संजमी मन निर्मल शब्द सुनाए। जिस उपर अपनी कृपा दृष्टि करता तिसनू शरदा ला दिंदा, जे ना कृपा दृष्टि करनी उन्हें शरदा पैदा ही नहीं करता। महाराज कहने ये बड़ी वड्डी चीज देखने वाली, जे तो अपनी शरदा है फिर तो कृपा ही है, नाम जपदिया फिर कृपा ही है, जे नहीं शरदा भावना तो फिर समझ लो हले कृपा हो ही नहीं। सत संतोख आदि जो शुभ गुण ने, जे संजम करके मन नूं निर्मल कर, ये सारे संजम करके जो मन नूं निर्मल करते आप गुरु उपदेश नूं आप सुन के होरनां नूं सुनाउणा कर। सत संतोख संजमी मन निर्मल शब्द सुनाए। सत संतोख आदि जो शुभ गुण ने ना, सो इस संजम करके मन नूं निर्मल कर, फिर गुरु उपदेश नूं आप सुन के होरनां नूं सुनाउणा कर। लेखा पढ़ना पहुंची है कथ कहना है अंत न पाए, गुर ते कीमत पाई है सच शब्द सोझी पाए। लेखे दे पढ़न करके भी परमेश्वर नूं पहुंच नहीं सकीदा, कथा दे कहण करके भी उहदा अंत नहीं पैंदा। सुहाहे नूं दलैंकड़े होण करके पहुंची है पाठ करना, गुरां दी कीमत नाल उहदी प्राप्ति रूप कीमत पैंदी है, ते सच्चे उपदेश करके यथार्थ स्वरूप की जिहड़ी है ना ग्यात, वह फिर प्राप्त करदा है। इहो मन देही सोध तूं गुर शब्द विचार। कहने भाई बंदिया तू गुरु उपदेश नूं विचार के इस मन ते देही नूं सोध ना कर, किवें जी कहने विषयां तों पासे कर, इहनूं इस मन दे विच देह वाले चेतन नूं सोध। नानक इस देही विच नाम निधान है, पाईऐ गुर कै हेत अपार। महाराज कथन करदे आ ना, इह देही दे विच ही नाम निधियां दा खजाना है, पर गुरां दे विच अपार हेत हुंदा, प्रेम करन वाले प्राप्त करी दी है, परमेश्वर की प्राप्ति हुंदी है। आसा महला तीजा, सच रतियां सुहागणी जिन्ना गुर कै शब्द सिंगार। तीजे पातशाह महाराज फरमाउंदे जो सच विच रतियां हन वह सुहागवंतियां इस्त्रियां ने। सच विच केड़ियां रतियां जी? जिन्हां ने गुरां दे शब्द करके शुभ गुणा रूपी शिंगार कीता है वह सच विच रंगियां होईयां ने। 428 अंग ते फरमाउंदे ने, घर ही सो फिर पाया सच्चा शब्द विचार। सच्चे शब्द विचार द्वारा सुहागणियां ने शरीर रूप घर के अंदर ही पति परमात्मा नूं प्राप्त कर लिया है। शब्द दी विचार नाल उहदी प्राप्ति हुंदी है। जदों भी बाणी पढ़ीए, जे चलो थोड़ा पाठ करना है, 5 बाणियां थोड़े जे प्यार नाल पढ़ लिया करो, रह रास है ते ओ इह नहीं भजा भजा के 10 मिनट ही मकाउणी है, रह रास नूं 20-25 मिनट लाओ प्यार नाल, एक एक अखर उहदा सुनो। शब्द दी विचार नाल प्राप्ति होनी है। जिहड़े शब्द नूं सुन सुन के पढ़दे ने उन्हां नूं जे 1 महीने च प्राप्ति हुंदी, तेज बाणी पढ़न वालियां नूं 3-4 महीने लग जांदे ने। आप गुण गुणी बख्शाया हर स्यों लिवलाई, जिन्हां ने शुभ गुण धार के अवगुणा नूं बख्शा लिया ते हरी नाम चिंतन करन विच लिव लगाई है, हर वर पाया कामणी गुर मेल मिलाई रहाओ। गुरां दे मेल हुंदा सतसंग विच, सतसंग नाल बुद्धि मिलाई है, सतसंग विच आ के बैठिया वह जग्यासु रूप जिहड़ी कामणी है इस्त्री है, वह इसने हरी रूप पति नूं प्राप्त कर लिया। विश्राम दे के फरमाउंदे ने, एक पिर हदूर ना जाननी दूजै परम भुलाए, क्यों पायन दुहागणी दुखी रहन विहाए। एक मनमुख इस्त्रियां पीरी नूं अपने पास ही नहीं समझदियां, सो दूजे भा ते भरम विच बुद्धि भुलाई हुई है उन्होंने,
ਸੋ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਦੁਹਾਗਣੀ ਇਸਤਰੀਆਂ ਪਤੀ ਦੇ ਆਨੰਦ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਪਾ ਸਕਦੀਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅਵਸਥਾ ਰੂਪੀ ਰਾਤ ਦੁੱਖਾਂ ਵਿੱਚ ਹੀ ਬਤੀਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਜਿਨ ਕਹਿ ਮਨ ਸੱਚ ਵਸਿਆ ਸੱਚੀ ਕਾਰ ਕਮਾਏ, ਅੰਗਨ ਸੇਵੈ ਸਹਿਜ ਸਿਉਂ ਸੱਚੇ ਮਾਹੇ ਸਮਾਏ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਸੱਚਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਸਿਆ ਉਹ ਸੱਚੀ ਭਗਤੀ ਰੂਪੀ ਕਾਰ ਨੂੰ ਕਮਾਉਂਦੇ ਨੇ। ਜੋ ਰਾਤ ਦਿਨ ਸ਼ਾਂਤੀਪੂਰਵਕ ਗੁਰਾਂ ਨੂੰ ਸੇਵਦੇ ਆ ਉਹ ਸੱਚੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਮਾ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਦੁਹਾਗਣੀ ਭਰਮ ਭੁਲਾਈਆ ਕੂੜ ਬੋਲ ਬੇਖ ਖਾਹੇ, ਫਿਰ ਨਾ ਜਾਣਦੇ ਆਪਣਾ ਸੁਨੀ ਸੇਜ ਦੁੱਖ ਪਾਹੇ। ਦੁਹਾਗਣੀ ਇਸਤਰੀਆਂ ਭਰਮ ਚ ਭੁਲਾਈਆਂ ਹੋਈਆਂ ਜੋ ਝੂਠ ਬੋਲਣੇ ਰੂਪ ਵਿਆਹ ਨੂੰ ਹਰ ਟਾਈਮ ਖਾਂਦੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਜੋ ਆਪਣੇ ਪੀਰੀ ਪਤੀ ਨੂੰ ਸੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਉੱਧਰ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਸ਼ਰਧਾ ਰਹਿਤ ਅੰਤਹਕਾਰ ਰੂਪੀ ਖਾਲੀ ਸੇਜਾ ਉੱਤੇ ਦੁੱਖ ਨੂੰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਦੀਆਂ। ਕਿਉਂਕਿ ਜੀਵ ਅੰਦਰ ਇਕੱਲਾ ਹੀ ਹੈ, ਹਿਰਦੇ 'ਚ ਜਿੱਥੇ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾ ਵਾਸਾ ਉਹਦੇ ਵੱਟ ਪਾਈ ਹੋਈ ਵਿਚਾਲੇ ਹੰਕਾਰ ਦੀ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਉਹ ਨਹੀਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਵੱਲ ਜੋਤ ਸਾਡੀ ਮਿਲਦੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਦੁਖੀ ਹੀ ਦੁਖੀ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ। ਸੱਚਾ ਸਾਹਿਬ ਏਕ ਹੈ ਮਤ ਮਨ ਭਰਮ ਭੁਲਾਹੇ। ਸੱਚਾ ਸਾਹਿਬ ਇੱਕ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਹੀ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੇ ਹੇ ਮਨ ਮਤਾਂ ਤੂੰ ਭਰਮ 'ਚ ਭੁੱਲ ਨਾ ਕਰੇ, ਗੁਰ ਪੂਛ ਸੇਵਾ ਕਰੈ ਸੱਚ ਨਿਰਮਲ ਮਨ ਵਸਾਏ। ਜਿਹੜੇ ਪੁਰਸ਼ ਨੇ ਗੁਰਾਂ ਤੋਂ ਪੁੱਛ ਕੇ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਨਿਰਮਲ ਸੱਚੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨੂੰ ਮਨ 'ਚ ਵਸਾ ਲੈਂਦੇ ਨੇ। ਸੁਹਾਗਣੀ ਸਦਾ ਫਿਰ ਪਾਇਆ ਹਉ ਮੈਂ ਆਪ ਗਵਾਏ, ਫਿਰ ਸੇਤੀ ਆਂਦਿਨ ਗਹਿ ਰਹੀ ਸੱਚੀ ਸੇਜ ਸੁਖ ਪਾਏ। ਸੁਹਾਗਣੀ ਇਸਤਰੀ ਨੇ ਸਦਾ ਹੀ ਪੀਰੀ ਨੂੰ ਪਾਇਆ ਹਉਮੈ ਅਤੇ ਆਪਾ ਭਾ ਗੁਆ ਕੇ, ਆਪ ਹੁੰਦਾ ਆਪਣੇ ਯਤਨ ਨਾਲ ਹਉਮੈ ਨੂੰ ਗੁਆ ਕੇ, ਪੀਰੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਨਾਲ ਰਾਤ ਦਿਨ ਗਹਿ ਰਹੀ, ਗਹਿ ਗੱਚ ਭਾਵ ਤਦਾਕਾਰ ਹੋ ਗਈ, ਸ਼ਰਧਾ ਵਿਸ਼ਿਸ਼ਟ ਅੰਤਕ ਅਨੁਰੂਪ ਸੋ ਜਿਹੜਾ ਸਹਿਜਾ ਸੀ ਨਾ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਸੁੱਖ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਅੰਦਰੋਂ ਸ਼ੁੱਧ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ। ਮੇਰੀ ਮੇਰੀ ਕਰ ਗਏ ਪੱਲੇ ਕਿਛੁ ਨਾ ਪਾਏ, ਮੇਰੀ ਮਾਇਆ ਮੇਰੀ ਜ਼ਮੀਨ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਮੇਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮੇਰੀ ਮੇਰੀ ਕਰਨ ਨਾਲ ਬੁੱਧੀ ਰੂਪ ਪੱਲੇ 'ਚ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ। ਮਹਿਲ ਨਾਹੀਂ ਦੁਹਾਗਣੀ ਅੰਤ ਗਹੀ ਪਛਤਾਏ। ਦੁਹਾਗਣੀ ਇਸਤਰੀ ਨੂੰ ਮਹਿਲ ਸਰੂਪ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਅੰਤ ਨੂੰ ਉਹ ਗਈ ਹੋਈ ਐਵੇਂ ਜਦੋਂ ਸਰੀਰ ਛੱਡਦਾ ਫਿਰ ਪਛਚਾਤਾਪ ਕਰਦਾ ਜਾਂਦਾ, ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਉਂ ਨਾ ਗੱਲ ਮੰਨ ਲਈ। ਸੋ ਫਿਰ ਮੇਰਾ ਏਕ ਹੈ ਏਕ ਸਿਉਂ ਲਿਵ ਲਾਏ, ਉਹ ਮੇਰਾ ਪਤੀ ਇੱਕੋ ਹੀ ਹੈ, ਉਸ ਇੱਕ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਤੂੰ ਲਿਵ ਲਗਾਉਣਾ ਕਰ, ਹੋਰ ਕੋਈ ਮਾਲਕ ਨਹੀਂ ਹੈ ਦੁਨੀਆਂ ਦਾ, ਬਾਕੀ ਤਾਂ ਠੱਗੀ ਠੋਰੀ ਚੱਲਦੀ ਚਾਰੇ ਪਾਸੇ। ਨਾਨਕ ਜੇ ਸੁੱਖ ਲੋੜ ਹੈ ਕੰਮਣੀ ਹਰ ਕਾ ਨਾਮ ਮਨ ਵਸਾਏ। ਮਹਾਰਾਜ ਕਥਨ ਕਰਦੇ ਕਾਮਣੀ ਜੀਵ ਰੂਪ ਇਸਤਰੀ, ਜੇ ਤੂੰ ਸੁੱਖਾਂ ਨੂੰ ਚਾਹੁੰਦੀ ਆ ਤਾਂ ਹਰੀ ਦੇ ਨਾਮ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਚਿੱਤ ਜੋੜਨਾ ਕਰ, ਹੋਰ ਕੋਈ ਰਸਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਇਸ ਪ੍ਰਕਾਰ ਮਹਾਰਾਜ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਿਰਪਾ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਸੋ ਰਾਤ ਦੇ ਦੀਵਾਨ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਕਿਰਪਾ ਕਰਨਗੇ, 7 ਤੋਂ 8 ਦੇ ਸਮੇਂ ਵਿੱਚ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨੇ ਮਿਹਰ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਸ਼ਰਵਣ ਕਰਾਂਗੇ ਅੱਗੇ 428 ਅੰਗ ਤੱਕ 33 ਸ਼ਬਦ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੇ ਨੇ, ਹਿਰਦੇ 'ਚ ਵਸਾਈਏ, ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਲੋਕ ਸੁਖੀਏ ਪਰਲੋਕ ਸੁਹੇਲੇ। ਨਾਨਕ ਹਰ ਪ੍ਰਭਾਪੈ ਮੇਲੇ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਦਾਤ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਧੰਨ ਸਤਿਗੁਰੂ। ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ, ਚੱਲ ਰਹੀ ਲੜੀਵਾਰ ਕਥਾ 428 ਅੰਗ ਉੱਤੇ 34ਵਾਂ ਸ਼ਬਦ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ। ਆਸਾ ਰਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਜਿੰਨਾ ਚਖਾਇਓਨ ਰਸ ਆਇਆ ਸਹਿਜ ਸੁਭਾਏ, ਸੱਚਾ ਵੇ ਪਰਵਾਹੋ ਹੈ ਤਿਸ ਨੋ ਤਿਲ ਨਾ ਤਮਾਏ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਹਨ ਕਿ ਗੁਰਾਂ ਨੇ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਦੇਵ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ, ਪੂਰਨ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਨੇ ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਨਾਮ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਚਖਾਇਆ ਹੈ ਛਕਾਇਆ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੋਤੇ ਸਿੱਧ ਹੀ ਰਸ ਹੁੰਦਾ ਆਨੰਦ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਇਆ ਹੈ।
वो सच्चा वाहिगुरू बेपरवाह है, क्योंकि उन्हों तिल मात्र भी किसी पदार्थ की किसी बंदे तो तमा नहीं है, इच्छा नहीं है। उन्हों तिल मात्र भी तमाओ हिंदा है, तमो गुण भाव गुस्सा नहीं आता। अमृत सच्चा वरसदा गुरमुखा मुख पाए, मन सदा हरी आवला सहज हर गुण गाए। सतगुरु रूपी बदल सच्चा नाम रूप अमृत बरसाते हैं, तो गुरमुखा के मुख में वो अमृत पाते हैं। सुते ही सुभाविक हरी गुणा के गाउण करके सो गुरमुखा का मन जिहड़ा सदा हरी आवला हो जाता, हरा भरा हो जाता। गुरां की कृपा नाल विश्राम दे के फरमाते हैं, मन मुख सदा दुहागणी दर खड़िया बिल लाहे, जिन्ना पिरका स्वाद ना आयो जो तुर लिखिया सो कमाहे। महाराज फरमाते ने जिहड़ियां जीव रूप मनमुख इस्त्रियां दा इस प्रकार सदा दुहागणा हन, जिहड़ियां जो संसार दरवाजे दे उत्ते खड़ो के विरलाप करदियां हन, जिन्हां नूं किरीपति अकाल पुरख वाहिगुरू का आनंद आ के प्राप्त नहीं होया। क्यों? क्योंकि कहिंदे ने जो धुरों ही लेख लिखिया गया सो उस दे अनुसार ही वह दुखदाई कर्मां नूं कमाउंदे हन। गुरमुख बीजे सच जम्मै सच नाम वापार। हुण जिहड़े महाराज फरमाउंदे कि गुरमुख पुरश हुंदे ने वो शरदा रूपी बीज नूं बीजदे हन प्रेम भावना नाल, सो जिस करके हिरदे रूपी जमीन दे विच भूमि दे विच सच नाम रूपी जिहड़ा है बीज बीजण नाल अंकुर प्रगट हुंदा। जिवें आपां बीज बीजदे हां तीसरे एक दिन जाके उहदे विचों माड़ी जी कतूई जी बाहर निकल आउंदी है। आपां कहिंदे हां कि हुण जे बीज बीजे सन ये उग आए ने। महाराज कहिंदे ने गुरमुख शरदा का बीज बीजदे ने ते उहनां दे विच फिर वह अंकुर फुट आउंदा है, सच की प्राप्ति रूप फल जमदा है। गुरमुख व्यापार भी फिर सच नाम का ही करते हैं। जो इतला है लायन भगती दे भंडार। जेडे जीवन अकाल पुरख इस लाभ के लाना करते हैं फिर उन्होंने भगती का भंडारा बख्शिश कर देंगे। वो अगे भी वरताई जाते हैं दुनिया को, आप भी जपी जाते हैं। गुरमुख सदा सुहागणी भै भगत सिंगार। गुरमुख सखी जिहड़ी हुंदी है वह सदा ही सुहागण, सुहाग तो भाव आनंद। इस प्रकार वह आनंदमई जीवन नूं बतीत करती है जो भय परमेश्वर का डर धारण करके मन च भय दे संयुक्त होकर भगती रूपी शिंगार नूं करती है। वह हमेशा वाहिगुरू दे डर भाव च रहिंदी है। जदों वाहिगुरू का डर मन दे च लै आईए महाराज कहिंदे ने फिर प्रेम भी पैदा हो जाता है। आन दिन राव है तेरे अपना सच रख है और तार। वो की कर दें रात दिन अपने पीरी नूं भावदी है ते सच्चे सच नूं हिरदे च धार रखदी है। जिन्ना पिर रावया अपना तिन्ना विटों बल जाओ। महाराज सच्चे पातशाह फरमाउंदे जिन्ना सखियां ने अपने पीरी दे आनंद नूं रावया है सो मैं उहनां दे उपरों बलिहार जांदा। सदा पिर कै संग रहै विचों आप गवाए। सतगुरु फरमाउंदे ने सदीव काल ही हिरदे विचों आपापुणा छड़ दिंदे ने कि मैं भी कुछ हाँ। आपापुणा तां आ जांदा है क्योंकि आ बाहरले शरीर करके आउंदा है, अंदरली जोत करके नहीं आउंदा। अंदरली जोत विच जे चले जाइए फिर तां आपा भाव मुक ही जांदा। बाहरले शरीर दा क्योंकि नाम रख्या होया, इहदी जात आ, इह सोहना रंग आ, चंगा शरीर होण करके इहदे शरीर दे वास्ते सोहना घर बनाया, सोहना सब कुछ है, कार मोटर है, ये शरीर दे कोले रुपया है, ये उही हउमे च ही आया फिरदा, हंकार हो जांदा। सतगुरु कहिंदे ने जदों आपां बाहरले शरीर नूं छड के अंतरीव रूप दे विच अंदर चले जाइए आपा भाव ये बाहरला छड दईए ते आपा भाव जिहड़ा असल आपे च आ जाइए कि मैं आत्मा मन तू जोत सरूप है अपना मूल पछाण। सो आपा भाव हंकार गुआ के पिरी दे नाल रहिंदियां ने वो सदीव काल ही परमेश्वर नाल जीव रूप इस्त्रियां जुड़ियां रहिंदियां, जिहड़ियां बाहरली सारी चीज़ आ हंकार इसे दा ही हुंदा। सो जदों जीव शरीर छड्दा कोई भी जदों उहदी कल्ली आत्मा ही हुंदी आ उस वक्त उदों वाला जे ना कोई गलबात बनी होवे फिर उहदा मूँह देखण वाला हुंदा है।
फिर बाद विच इन्ना पछताउंदा है कि इन्ना पछताउंदा है कि मैं की गलती कर बैठा, क्योंकि शरीर दे हुंदिया तां बड़े इस प्रकार जीव जिवें आपां गड्डी च बैठे जांदे होईए कार च, फिर आपां कहीए मैं ऐं पहुँच जाऊँगा, मैं ऐं पहुँच जाऊँगा, साढ़े कोल गड्डी है, जे अचानक वो राज हो जाए खराब, फिर जिहड़ी गड्डी तों उतर के खड़ के हालत हुंदी है अग्गा पिछा फिर कोई दीना नहीं हुंदा जंगल च, उत्थे जिवें हालत हुंदी, महाराज कहिंदे इसे प्रकार फिर शरीर नूं छड्ड के जिहड़ी हालत हुंदी है, सो उहदा फिर उहनूं ही पता है कि उहदा की हाल हुंदा। ये जिहड़े आपां दम गजे मारदे आ हंकार दे शरीर दे हुंदे ही हैं बस, हुण तां आपां नूं कोई भी नहीं कुछ कह सकदा, कोई कुछ कहिंदा नहीं, क्यों लेख लिखे हुए ने, परालब्ध बनी हुई है, खाई जा रहे हैं। जदों परालब्ध मुक गई, शरीर छड़ता, बिल्कुल जीरो होकर खड़ जाना बाद, फिर नीवी तानू मूँह करता ही नहीं, फिर जब यदि आत्मा खड़ी होंगी फिर बहुत पछताउंदा, हे महाराज मैं पहला ये गल क्यों ना मान ली। तो यह चीज़ सामने आई सी एक बार कि बंदे नू बहुत कहना अमर शकल है, नहीं मैनू माफ आ, मैनू आए आ बड़िया गल्लां मारनियां। सो फिर कुछ देवनेत वरत गई, स्कूटर का एक्सीडेंट होया, चढ़ाई कर गया, फिर जदों उहदे घरे सहज पाठ रखिया होया सी, रसोई विच उहदी लड़की देग बना रही सी, फिर उहने आके दस्या मैनू, कहिंदी डैडी आके खड़ के कोले, मैं एक बार तां डर के भज ली परे नू, कहण लगे दौड़ ना, मैनू बहुत पछतावा, मैनू अगे कोई नहीं सांभ रहा, कहिंदी नीवी पाई हुई हथ जोड़े हुए, कहिंदे मेरा कुछ कराओ हूँ, कहिंदी जब तैनू ज्यौंदे जी कहा सी अमर शकल है, शराब छड़ दे, माड़े काम छड़ दे, तो उदों तां तू समझिया नहीं, कहिंदा उदों दिमाग ते पर्दा पिया होया सी, पर्दा तां हुण ही उगड़िया सी, मरन तो बाद फिर हुण कोई नहीं मैनू पुछदा, किन्ने दिन दा जिद्दन दा मरिया मैनू किसी ने खाण नू कुछ नहीं दिता, प्यासा मैं, भुखा मैं। इस करके महाराज कहिंदे इह तां शरीर छड्डण तो बाद ही सारा पता लगदा, ज्यौंदे जी तां हरेक बंदा ही अपनियां गल्लां छड्डी जांदा, तन मन शीतल मुख उजले पिरकै भाए प्यारे, प्यारे पिरी विखे कहिंदे भाए प्रेम करन नाल तन मन शीतल अते मूँह उजला होया, सेज सुखाली पिर रवै होमै त्रिश्ना मार, सरदा वशिष्ट अंतःकरण रूपी सुखाली सेजा उत्ते, शरदा दे विशिष्ट हुंदा सहत, अंतस्करण जिहड़ा हुंदा अपने अंदर मन बुद्ध चित अहंकार चारां दा जोड़ अंतस्करण कहाउंदा, अंतःकरण रूपी जिहड़ी सुखाली सेजा उत्ते होमै ते त्रिश्ना नूं मार के पीरी दे आनंद नूं रवै भोगदी। महाराज तां रोज़ सौखा दसदे ने कि जे लोग कहिंदे ने मैनूं रब दिखाओ कित्थे आ, सतगुरु कहिंदे होमै त्रिश्ना ये जिहड़ी ईरखा ते विकार मार लै तो उहदे कोल ही खड़ा, कर कृपा कर आया गुर कै हेत अपार, गुरां दे विच अपार प्रेम करन नाल कृपा दे करन नाल वाहिगुरु प्रभु हिरदे दे विच प्रगट होया, साख्यात हो गया, आके मेहनत करनी लगी बस इहदे विच, वर पाया सुहागणी केवल एक मुरार, सुहागणा ने केवल एक मुरारी रूप वर जिहड़ा पति परमेश्वर नूं प्राप्त कर लिया, सबे गुनहें बखसाए लयोन मेले मेलनहार, जीव दे सब किते हुए औगुणा नूं बख्शा लिया अते मेलनहार गुणा ने परमेश्वर पति नाल मेल दिता, नानक आखण आखी है जे सुन तरे प्यार। महाराज कथन करदे ने उन्हां आखण तो पाप प्रसंगा नूं आखीए, जिन्हां प्रसंगा नूं सुन के परमेश्वर प्यार धारे, बाणी पढ़े, आसा महला तीजा सतगुर ते गुण उपजै जां प्रभ मेलै सोए, सतगुरां दी कृपा नाल शुभ गुण उत्पन्न हुंदे ने, परंतु कहिंदे सतगुरां दी प्राप्ति तां हुंदी है जां उह वाहिगुरु उहनां सतगुरां दे नाल मेल दवे, वाहिगुरु दी कृपा नाल सतगुरु मिलदे ने, सहजे नाम ते आई है ज्ञान प्रगट होए, 429 अंग ते फरमाउंदे ने सहजे हुंदा शांति नाल, वाहिगुरु दे नाम नूं ध्याईए तां ज्ञान हौली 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 प्रगट हो जांदा, मेहनत कीतिआं की नहीं मिलदा, सब कुछ मिलदा। महाराज कहिंदे प्रभ घालिआ का किसै का एक तिल ना गवाई, एक तिल मात्र भी अकाल पुरख किसी की मेहनत नूं गवाउंदे नहीं हन। सो महाराज कहिंदे ने जिवें कोई दो मिनट भी बह के सिमरन करदा उहदा भी नहीं गवाउंदे, एक मिनट का भी नहीं गवाउंदे, ए मन मत जाण है हर दूर है सदा वेख हजूर,
तेरे मन तू मता जान के वाहेगुरु दूर है, वह तो सदा हाजरा हजूर आपां हुण भी देख रहा है। बस यही आपां नूं आकार का फर्क हुंदा कि वह बंदा खड़ा देखदा, पर वाहेगुरु तो सदीव काल व्यापक होने करके देखी जा रहा आपां नूं। सद सुणदा सद वेखदा शब्द रहिया भरपूर रहाओ, कहिंदे उह सदा ही सुणदा वाहेगुरु आपां नूं, इसे प्रकार सदा ही अपने करतबां नूं वेखी जा रहा है। कहिंदे सानूं तां दिखदा नहीं, कहिंदे शब्द रहिया भरपूर, वह ब्रह्म सारे भरपूर हो रहा, वह सारे संसार विच पूर्ण हो रहा है, जां कोई शब्द रूप है, तो शब्द के अभ्यास नाल ही शब्द ने दिखना। जे तू अभ्यास करेगा तो तैनूं नज़र आ जाएगा वाहेगुरु। गुरमुख आप पछाणिया तिन्नी एक मन त्याया, जिन्हां गुरमुखां ने एकागर मन हो के नाम नूं त्याया उन्हां गुरमुखां ने अपना स्वरूप अंदरों पहचान लिया, मेरा असल स्वरूप की है, मैं कौन हाँ। आपां जो हुण अपने आप नूं समझदे हाँ वह नहीं आपां हाँ, आपां होर चीज़ हैं। सतगुरु आपां नूं गुरबाणी राही समझाउंदे ने विश अरे महाराज जी कृपा करके अगे दसदे ने, सदा रव है फिर अपना सच्चा नाम सुख पाया। वो अपने पीरी दे आनंद नूं सदा ही भोगदे ने, सच्चे नामी दे नाम करके सुख नूं उन्होंने हमेशा ही प्राप्त किया। ए मन तेरा को नहीं कर वेख शब्द विचार, महाराज सच्चे पातशाह फरमाउंदे मेरिया मना तेरा कोई भी सहायक नहीं, गुरु की शब्द की विचार करके देख लै। क्यों गुरु साहब तो नहीं कहते कोई गलत गल या झूठ तो नहीं कहते सतगुरु महाराज, सतगुरु सच्चे पातशाह तो लोक परलोक के मालक ने, यह तो आपां नूं इत्थे ही नेड़े तेड़े नहीं दिखता, तो आपां नूं की गांह दिखना, नेड़ा दिसै मात लोक तुद सुझै दूर। सो जिवें रामकले की वार सत्ते बलवंडे हुणां ने आख्या कि नेड़ सानू आम लोगों तो नेड़ा दिसै मात लोक, सानू तो इत्थे जे पहाड़ी ते खड़ के देखिए वध तों वध सारे शहर जे दिख जाणगे, जां असीं हमेशा की सोचदे अपने घर बारे, जां वध तों वध जिहड़े रिश्तेदार बैठे किसी देश विच इंडिया च बैठे उन्हां बारे सोचदे हां। महाराज कहिंदे संसारी बंदे की सोच छोटी जी हुंदी है, पर तेरी कुछ सुझै दूर, धन गुरु अंगद देव जी तैनू बहुत दूर दी परलोक तक की सुझदी है, तुसीं सारा कुछ उपर तक थले तक सब जानते हो, इस करके तुसीं सानूं दस भी दिंदे शब्द दे राहीं। हर सरनाई भज पाओ पाए मोख द्वार, कहिंदे दुनिया नूं छड्ड के भज के चले जा, गुरु साहब दी हजूरी जा के चरणां च डिग पा, हरी दी शरण भज के पैणा कर, तां मोख दा द्वारा ज्ञान प्राप्त करेंगे। किवें जिवें महात्मा बुद्ध जी उपदेश दिया करदे जिहड़े पिंड विच, 30 साल तक उपदेश उत्थे कीता उन्होंने, लोग आउंदे रहे, एक दुकानदार सी दूसरे पिंड विच, लोगों ने लंघदियां प्रसाद लैना, कुछ ने पतासे लैने, किसी ने कुछ, किधर जा रहे हो भी, कहिंदे उपदेश लैण ज्ञान लैण जा रहे हो। सो उस वक्त तू भी चल, कहण लगे नहीं गाहक बड़े आ, कम कार है, हट्टी छड के जाना औखा है। वो दुनिया नूं देखदा सी पर जांदा नहीं। एक दिन किसी ने कहा महात्मा बुद्ध जी अज शरीर छड रहे ने, जा रहे ने हुण परलोक नूं। दुकानदार ने सोचा मैं तां रही गया, वो एकदम दुकान छड के दौड़िया। महात्मा जी जिथे शरीर छड रहे अंदर कुटिया च बैठे, पहरेदार बाहर खड़े सी, वो कहिंदे हुण नहीं जा सकदा, बस हुक्म नहीं हुण, वो रौला पावे मैं ज्ञान लैना, मैं ज्ञान लैना, मैनूं जाण दो अंदर। महात्मा जी ने सुन लिया, वो फिर उस प्रकार अवस्था विच जागृत च आ गए, आवाज़ आई इहनूं आउण दे अंदर। वो अंदर गया, जाके मत्था टेक के बैठ गया, रोण लग गया, मैनूं उपदेश दिओ। कहिंदे कित्थे रहना भाई, कहिंदे जी आ लागले पिंड रहना, की करदा दुकान करदा। कहिंदे सानूं इत्थे 30 साल हो गए उपदेश करदिआं नूं, तूं पहलां ना आया। कहना जी वो दुकान जी वो हट्टी बट्टी सारा दसन लग पिया, गाहक आ गए, कहिंदे अज फिर हट्टी बंद कीती, कहिंदे नहीं जी अज गाहक नहीं सी खड़े, कहिंदे खड़े सी, अज दुकान का सौदा भी उत्थे पिया होना, अज पैसे भी गले छड़ आया होना। हाँ जी अज क्यों भज के आया, कहना जी हुण आज सोचिया भी हुण तां गल हथों ही जा रही है, जाके उपदेश लवां। कहिंदे भलिया मानसा जे 30 साल पहला मेरे को तू आ जांदा, अज नूं तैनूं रब मिलिया होना सी, 30 साल बाद ये जिहड़ी गल उदों करनी सी एकदम छड के भजना सी तूं, वे लोकी सारे यही काम करदे ने, जदों ऐ देखदे ने हुण एंड ते गल आ गई फिर भजदे आ। कहिंदे बुढ़ा होके नाम जपूंगा, बुढ़ा होके तां अपने दंद संभालेंगा कि नाम जपेंगा,
नैनो नीर बह तन कीना भय केस दुध बानी। इस प्रकार सतगुरु कहिंदे भव सागर के तरन को तरन अवस्था आहे। संसार सागर तो जे अवस्था तरन दी तो जवानी हुई है, फिर गांह जाके तो यह सारे काम बहुत औखे होंगे है। बहुत जोर लगता भगती दे विच, शब्द सुनी है शब्द बुझी है सच रह लिवलाए। कहिंदे गुर शब्द नूं सुनना कर, गुर शब्द नूं समझना कर, बुझना कर, ते सच च लिव लगाउणा कर। शब्द हों मैं मारी है सच्चा महल सुख पाए। महाराज फरमाउंदे ने गुर शब्द द्वारा पहला होमे नूं मारना कर, क्योंकि शब्द तो बिना किसी की होमे नहीं मरदी। शब्द का अभ्यास कर ता जिहड़ा सच्चे महली तो भाव स्वरूप सुख नूं तू फिर प्राप्त कर सकदा है। स्वरूप तक जाण लई इह होमे ने विच अड़िका पाया होया, ते होमे परे नहीं हटदी। महाराज कहिंदे शब्द दे राही होमे नूं मार के स्वरूप तक जाया जा सकदा। इस युग में है शोभा नाम की, बिन नावै शोभ न होए। ए माया की शोभा चार दिहाड़े, जांदी बिलम न होए। सतगुरु कलयुग दा कहिंदे ने वी कलयुग विच नाम दी शोभा है, इहदे च होर नहीं कोई गल चलदी। नाम तो बिना जीव दी शोभा नहीं हुंदी। ये जिहड़ी तेरे कोल माया दी शोभा, तू कहिंदा मेरे कोल बड़े पैसे, माया दी शोभा तां चार दिन रहण जिंदगी चार दिन आ, चल सारी जिंदगी रह लो, मान लो कि शरीर छड़ना नहीं। ये जाते ही कोई बिलम देर नहीं होंगी, बिलम का अर्थ देर होंदा। जदों माया ही चली गई फिर कादी शोभा रहनी है। जब तक संभाल सकता ही संभाली गया, जदों शरीर ही ना काम करिया तेरा, माया जिन्नी मर्जी होवे। फिर बड़े बड़े राजां नूं उन्हां दे लड़कियां ने कैद विच पाता, शाहजहां वर्गियां नूं नदर पट्ठी जे करे, सुल्ताना काहो कराएंदा, दर मंगन भिख ना पाएंदा। जिनी नाम विसारिया से मुए मर जाहे, हर रस साधना आयो बिष्टा माहे समाहे। जिन्हां ने वाहेगुरु नाम नूं भुलाया वो जीव मर ही मर जाते ने, ज्यौदे ही मर जाते ने। जिन्हां नूं हरी नाम का स्वाद आया, महाराज कहिंदे वो मर के गंदगी दे विच समा जाते ने, कीड़े बना दे उन्हां गंदगी दे। एक आपे बख्श मिलायन आन दिन नामे लाए, एक ना नूं बख्श के अपने नाल मिला लिया। रात दिने नाम जाप दे विच लगवा के फिर जाप बहुत कराउंदे ने, जदों बख्श ना होवे सिमरन बहुत कराउंदे ने फिर बख्श लैंदे ने। फिर नहीं हुंदा दस मिनट मैं कर लिया, एक जिवें सिंह नूं बख्शना सी सत्तर घंटे लगातार ही उन्हों शहीद सिंह सिमरन कराए गए। वो कहे मैं पानी पीना, कहिंदे मैं माड़ा जिहा पानी पी लै, बाकी तैनूं कुछ नहीं खाण देना। कहिंदे क्योंकि तेरी इत्थों हुण उम्र टुट्टी होई है, ते असीं हुण तैनूं सत्तर बहत्तर घंटे सिमरन लगातार उच्ची उच्ची करवाना। सिमरन करवा के फिर उन्हों नवी जिंदगी दे के फिर वो सिंह ने अमर छकिया, गुरु वाला बनया बाद विच। इस करके सतगुरु कहने जिन्होंने बख्शना उन्होंने तो रात दिन एक ही काम फड़ा दे, माला फड़ ला। सच कमावै सच रह सच्चे सच समाहे। जेड़े इंसान सच नाम नूं कमाउंदे ने वो मन करके सच नाम दे विच रहिंदे ने, ते तन करके वो सच्चे पुरश जिहड़े हुंदे ने सच स्वरूप परमात्मा दे विच अभेद हो जांदे ने। इस करके महाराज सच्चे पातशाह कहिंदे ने वो सारे तन मन करके ही परमेश्वर दे विच ही बदेह मुक्त होकर लीन हो जांदे ने। बिन शब्द है सुनी है ना देखी है, जग बोला अन्ना परमाए। मनमुख जीव गुर शब्द तो बिना होण करके ना परमेश्वर जस नूं सुणदा है, ना ही उहदे दर्शन नूं वेखदा है। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਜੀਵ ਨਿਸ਼ਚਾ ਵਿਚਾਰ ਰੂਪੀ ਕੰਨਾਂ ਤੋਂ ਰਹਿਤ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਬੋਲਾ ਹੈ, ਸੁਰਤੀ ਸਿਮਰਤੀ ਰੂਪ ਅੱਖਾਂ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਇਹ ਜੀਵ ਅੰਨਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਭਰਮਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਫਿਰਦਾ, ਭਟਕਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਬਿਨ ਨਾਵੈ ਦੁੱਖ ਜ ਪਾਏ ਸੀ, ਨਾਮ ਮਿਲੈ ਤਿਸੈ ਰਜਾਏ। ਨਾਮ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਦੁੱਖ ਪਾਏਗਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਧਿਆਨ ਕਰ ਲੈ ਇਸ ਗੱਲ 'ਚ, ਉਹ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਦੀ ਆਗਿਆ ਨਾਲ ਨਾਮ ਮਿਲਦਾ। ਦੱਸਦੇ ਤਾਂ ਨੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ੋਰ ਲਾਓ, ਬੇਨਤੀ ਕਰਕੇ ਮੰਗ ਲਓ, ਮਹਾਰਾਜ ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ। ਜਿਨ ਬਾਣੀ ਸਿਉਂ ਚਿੱਤ ਲਾਇਆ, ਸੇ ਜਨ ਨਿਰਮਲ ਪਰਵਾਣ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੇ ਨਾਲ ਚਿੱਤ ਜੋੜਿਆ ਉਹ ਜੀਵ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਨਿਰਮਲ ਹੋ ਗਏ, ਫਿਰ ਉਹ ਪ੍ਰਵਾਨ ਹੋ ਗਏ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੂੰ। ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਤਿਨਾ ਕਦੇ ਨਾ ਵਿਸਰੈ, ਸੇ ਦਰ ਸੱਚੇ ਜਾਣ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਦੇ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਨਾਮ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲਦਾ ਕਿ ਨਾਮੀ ਉਹਨੂੰ ਨਾਮ ਯਾਦ ਕਰਵਾਈ ਰੱਖਦਾ।
इस लई उह पुरश परमेश्वर दे दर सच्चे जाणे जांदे ने, सुत्ते भी नाम जपदे, जागदे भी नाम जपदे आ। आसा महला तीजा, तीसरे पातशाह फरमाउंदे आसा राग दे विच, सबदा उही भगत जापदे जिन की बाणी सच्ची होए। सबदा तो भाव दद्दे नूं कनौड़ा होण करके, जे होड़ा हुंदा फिर दद्दे होड़ा दो ते दद्दे कनौड़ा दौ। महाराज फरमाउंदे ने सबदा उही भगत जापदे, गुरां दे शब्दा हुंदा उपदेश करके ही भगत जाने जांदे ने, जिन्हां दी उचारी हुई बाणी सच्ची हुंदी है। विचों आप गया नौ मन्निया सच मिलावा होए। जिस वेले वाहिगुरु नाम नूं मन्निया ते हिरदे विचों आपा अहंकार जिहड़ा निवृत्त होया, तां सच च मिलाप होया जीव दा। हर हर नाम जन की पत होए। वाहिगुरु वाहिगुरु नाम नूं जपे तां बंदे दी इज्जत हुंदी आ। किन्ना ही बंदा दुनिया च डिग्गिया होवे, माड़ा होवे, कोई उहदी इज्जत ना करदा होवे, कहते सब कुछ छड़ के नाम जपी जावे रात दिन, दुनिया उहदी इज्जत करूगी। सफल तिन्हां का जन्म है तिन मन है सब को रहाओ। उन्हां दा जिहड़ा मनुखा जन्म सफल है, सब कोई उन्हां दी आग्या नूं मनदा, विश्राम दे के फरमाउंदे ने। हउमै मेरा जात है अत क्रोध अभिमान, हउमै ते मेरा पदार्थ जाति अभिमान अते अत्यंत क्रोध दे सहित हो रहा जीव। शब्द मरै तां जात जाए, ज्योति ज्योत मिलै भगवान। महाराज कहने गुरां दे शब्द द्वारा जीवत भाव तों पहलां मरे बंदा अंदरों, फिर जाति अभिमान तों मरे, क्रोध ते हउमै मेरा आदिक सब चलिया जांदा हौली हौली, क्योंकि शब्द है जिहा जिहड़ा इन्हां चीज़ां तों बाहर कढ़दा। अते सो खट भगां संपन्न जो भगवान ज्योति है, उहदे नाल इहदी ज्योत जा के मिल जांदी है। पूरा सतगुर भेटिया सफल जन्म हमारा, पूरा सतगुरु मैनू मिलिया, इसे करके साडा मनुखा जन्म जिहड़ा है सफला हो गया। नाम नवै निध पाया भरे अखुट भंडारा, जदों किरपा हुई जिस वेले गुरां कोलों नौ निधियां दे दाते जो नाम है उहनू प्राप्त कीता, तां तां कण रूप भंडारा जिहड़ा सी अमुक भर गया, अमुक जिहड़ा नाम मुके। फिर कहिंदे फिर अगे भी वंडी गया मैं, काव है करच है रल मिल भाई, तोट ना आवे वध हो जाई। हुण मेरे कोल उस नाम राशि दे वपारी आउण लग पे, आवै है इस राशि के वपारीए जिन्ना नाम प्यारा। इस रास दे खरीदण नूं उह वपारी पुरश आउण लग पे जिन्हां नूं नाम प्यारा, हुंदे तां थोड़े ही आ, कट बाला कट जिहा नहीं हुंदा उहनां दा, इक अद्धा ही किते आउंदा, कदे दूजा आ गया कदे तीजा आ गया, कोई कोई नाम दे वाले पासे लगदा है। गुरमुख होवै सो तन पाए तिना यंत्र शब्द विचारा, जो गुरमुख हुंदा उही नाम तन नूं प्राप्त करदा, उहनां दे अंदर ब्रह्म दा विचार हुंदा, क्योंकि भगती सार न जाणनी मनमुख अहंकारी। मनमुख जो अहंकारी ने भगती की सार संभाल करना जाणदे ही नहीं, क्योंकि वह पहलां तां अहंकारी बड़ा चढ़िया हुंदा, मन दे मगर लग्या हुंदा बंदा। महाराज ये ऐसा क्यों, सारे क्यों नहीं भगती करदे, कहिंदे इह वी साडी लीला। धुरहों आप खुआयन जूऐ बाजी हारी, कहिंदे धुर तों परमेश्वर ने आप ही उहनां नूं अपने वल्लों भुला दित्ता, इस करके संसार जूए विच उहनां ने मनुखा देह रूपी बाजी एवें खाण पीण सौण च ही हार लई है। बिन प्यारै भगत ना हो गई ना सुख होए शरीर, प्यारे गुरां तों बिना हरी दी भगती नहीं हुंदी अते ना ही शरीर च सुख प्राप्त हुंदा। प्रेम पदार्थ पाईऐ गुर भगती मन धीर, जदों प्रेम रूप पदार्थ नूं पाईए ना, कहिंदे उदों गुर भगती करके मन धीरज नूं प्राप्त करदा। इह प्रेम पदार्थ इक तां आपां नूं मिलिया ही होया जन्म पदार्थ, उदों बाद मिलदा नाम पदार्थ, सो प्रेम पदार्थ फिर नाम पदार्थ, तीन हो गए। इसे प्रकार फिर ज्ञान पदार्थ, फिर मुक्त पदार्थ, ये पदार्थ ने बाणी च पंज। प्रेम पदार्थ पाई है जिसनों भगत कराए सो करे गुर शब्द विचार। हुण जिहदे कोलों वाहिगुरु भगती करवाउंदा उही पुरश गुर शब्द दे विचार द्वारा भगती करदा, क्योंकि गुरु दे शब्द दी विचार आपां नूं भगती वाले पासे प्रेरदी है, भाई भगती करो। हिरदै एको नाम वसै होमै दुबिधा मार, महाराज सच्चे पातशाह फरमाउंदे ने जे हिरदे विच इक नाम वस जावे
ਤਾਂ ਹਉਮੈ ਸਹਿਤ ਦੁਬਧਾ ਨੂੰ ਮਾਰ ਦਿੰਦਾ। ਇਸੇ ਗੱਲ 'ਤੇ ਜ਼ੋਰ ਦੇਣਾ ਕਿ ਨਾਮ ਹਿਰਦੇ 'ਚ ਵਸੇ ਔਰ ਸਤਿਗੁਰ ਪੂਰਾ ਭਇਆ ਕਿਰਪਾਲ, ਹਿਰਦੇ ਵਸਿਆ ਸਦਾ ਗੋਪਾਲ। ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਹਿਰਦੇ 'ਚ ਨਾਮ ਵਸਾਉਣ ਲਈ ਵੀ ਬੇਨਤੀ ਕਰਨੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ। ਭਗਤਾਂ ਕੀ ਜਾਤ ਪਤ ਏਕੋ ਨਾਮ ਹੈ ਆਪੇ ਲਏ ਸਵਾਰ। ਭਗਤਾਂ ਦੀ ਜਾਤੀ, ਭਗਤਾਂ ਦੀ ਪੰਗਤੀ, ਜਾਤ ਵਿੱਚ ਗਾਹਾਂ ਪੰਗਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਜਿਵੇਂ ਇੱਕ ਜਾਤ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਗੇ ਕਈ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੀਆਂ ਸ਼੍ਰੇਣੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਬਈ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਗੋਤ ਨੀਵਾ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਉੱਚਾ, ਇੱਦਾਂ ਸ਼੍ਰੇਣੀਆਂ ਜਿਹੀਆਂ ਬਣਾ ਲੈਂਦੇ। ਅੱਗੇ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਵੱਟਾਂ ਜੀਆਂ ਪਾਈਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਪਤ ਹੁੰਦੀ ਇੱਜ਼ਤ, ਸੋ ਇੱਜ਼ਤ ਇੱਕ ਨਾਮ ਹੀ ਹੈ ਆਪਣੇ ਕੋਲ। ਭਗਤਾਂ ਨੂੰ ਆਪ ਹੀ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਸਵਾਰ ਲੈਂਦਾ ਜੇ ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹੋਵੇ ਵੀ ਕੰਮ ਖਰਾਬ। ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਕਿਰਪਾ ਕਰ ਦੇਣ, ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਆਪੇ ਹੀ ਸਵਾਰ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਸਮਝਾਈ ਜਾਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਆ ਜਿਹਨਾਂ ਗੁਰਮੁਖਾਂ ਦੇ ਹਿਰਦੇ 'ਚ ਨਾਮ ਵੱਸਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਨਿਰਾਲੀਆਂ ਹੀ ਗੱਲਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਮਹਾਰਾਜ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪ ਸੰਥਿਆ ਕਰਾਉਂਦੇ, ਆਪ ਦੱਸੀ ਜਾਂਦੇ ਰਹਿਤ, ਆਹ ਠੀਕ ਨਹੀਂ, ਆ ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਸਵਾਰ ਲੈਂਦੇ ਨੇ। ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਗੁਰੂ ਵਾਲੇ ਬਣੋ, ਗੁਰੂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਵਾਰ ਦੇਵੇਗਾ। ਸਦਾ ਸਰਨਾਈ ਤਿਸ ਕੀ ਜਿਉਂ ਭਾਵੈ ਤਿਉਂ ਕਾਰਜੋ ਸਾਰੇ। ਭਗਤ ਸਦਾ ਹੀ ਉਸ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਦੀ ਸਰਨ 'ਚ ਪਏ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਜਿਵੇਂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨੂੰ ਭਾਉਂਦਾ ਉਵੇਂ ਹੀ ਉਹ ਭਗਤਾਂ ਦੇ ਕਾਰਜ ਨੂੰ ਪੂਰਿਆਂ ਕਰਦਾ। ਭਗਤ ਨਿਰਾਲੀ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਜਾਪੈ ਗੁਰ ਵਿਚਾਰ। 430 ਅੰਗ 'ਤੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾਹ। ਅੱਲਾਹ ਕਿਉਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ? ਕਿਉਂਕਿ ਅਲੱਖ ਹੈ, ਲੱਖਣੇ ਤੋਂ ਰਹਿਤ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਭਗਤੀ ਹੋਰਨਾਂ ਦੇਵੀ ਦੇਵਤਿਆਂ ਦੀ ਭਗਤੀ ਤੋਂ ਅਸੰਗ ਹੈ, ਪਰ ਗੁਣਾਂ ਦੇ ਵਿਚਾਰ ਦੁਆਰਾ ਜਾਣੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਪਹਿਲਾਂ ਗੁਰਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਆਵੇ, ਫਿਰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਗੁਣ ਦੱਸਦੇ ਨੇ, ਸਤ ਸੰਤੋਖ ਦਇਆ ਧਰਮ ਵਿਚਾਰ, ਫਿਰ ਨਾਮ ਦੱਸਦੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਨਾਮ ਜਪੇ। ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਹਿਰਦੈ ਵਸੈ ਭੈ ਭਗਤੀ ਨਾਮ ਸਵਾਰ। ਮਹਾਰਾਜ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਭੈ ਅਤੇ ਭਗਤੀ ਦੇ ਸਹਿਤ ਹੋ ਕੇ ਜੇ ਨਾਮ ਹਿਰਦੇ 'ਚ ਵਸ ਜਾਏ ਤਾਂ ਨਾਮੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਇਹਦੇ ਸਾਰੇ ਕਰਤੱਬਾਂ ਨੂੰ ਸਵਾਰ ਦਿੰਦਾ। ਕਈ ਵਾਰੀ ਭਗਤਾਂ ਦੀ ਦੇਖੀ ਜੇ ਗੱਲ ਆਪ ਲਿਖਦੇ ਨੇ, ਜੇ ਬਾਹਰੋਂ ਭੁੱਲ ਚੁੱਕ ਬੋਲਦੇ ਪੀ ਖਰੇ ਹਰ ਭਾਣੇ।